बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है डॉक्टर शब्बीर अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर शब्बीर अहमद फार्मेसी। अल्लाह तबारक व तआला का एहसान है कि जिसने इंसान को अक्ल व फहम से नवाजा और अशरफुल मखलूक़ात बनाया, जिसकी बदौलत इंसान ने अपनी ज़िंदगी को जीने के नए नए तरीके सीख लिए और अपने आप को बीमारियों से सेव रहने के लिए, महफूज करने के लिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें अपने लिए इंसान ने बना ली जिससे अपनी ज़िंदगी को उसने आसान बना दिया। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए हमें कि अल्लाह ताला ने हमें उन नेमतों से नवाजा जिनके हम शुक्रगुजार हों और शुक्र अदा नहीं कर सकते, इतनी सारी नेमतें दी। आज जिस दवा के बारे में मैं आपसे बात करूंगा वो दवा है हाइड्रोलिन सिरप। हाइड्रोलिन सिरप ये खुश्क खांसी, थूक वाली खांसी या गले की एलर्जी, बहती हुई नाक के लिए, आँखों से जो पानी आता है उसके लिए, या गले की खराश के लिए, और एलर्जी जिसम अंदरूनी तौर पे सांस वाली नाली में एलर्जी का हो जाना, उसके लिए एक ये बेहतरीन दवा है। ये हाइड्रोलिन डीएम सिरप है और ये बड़ी ज़बरदस्त दवा है जिसके हिसाब से आप ये देखें कि इसमें इतनी ज़्यादा क़ुव्वत मुदाफ़ियत है कि जिसकी वजह से आप बहुत जल्दी एलर्जी से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। जब भी कोई आप दवा इस्तेमाल करने लगे तो उसकी आप एक्सपायरी डेट लाजमी देखा करें, जैसा कि इसके ऊपर मेंशन है एक्सपायरी डेट कि ये कब बनी है और कब इसकी एक्सपायरी डेट ख़त्म होगी। हमेशा दवाओं का इस्तेमाल हिलाकर ही किया जाए। जब भी आप दवा का इस्तेमाल करें आप उसको एक दफ़ा बोतल को शेक करें, आप हिलाएं, और इसका डोज इस्तेमाल करने का तरीका पूरा मुकम्मल बोतल के ऊपर मेंशन है, उम्र के हिसाब से भी, वज़न के हिसाब से भी। और जब भी कोई दवा लें आप अपने मालिक से, अपने डॉक्टर से एक दफ़ा मशवरा करके उसके बाद आप कोई दवा इस्तेमाल करें। हमेशा दवाओं को बच्चों की पहुँच से दूर रखें, और ये दवा सिर्फ पीने के लिए है, पीने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं आप इसको, बैरूनी इस्तेमाल के लिए नहीं है। मैं यही रेकमेंड करूँगा आपको कि आप ये दवा अपने खांसी के लिए इस्तेमाल करें। कहीं भी किसी भी वक्त आपको ठंड की वजह से, गर्मी की वजह से, या गले में खराश की वजह से, या कोई एलर्जी की वजह से कोई खांसी हो जाती है तो ये एक बेहतरीन दवा है उसके लिए। तो मैं ये समझता हूँ कि आज की वीडियो ये बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है, और मज़ीद दवाओं के बारे में मालूमात हासिल करने के लिए देखते रहिए। जब तक के लिए इजाज़त।